आए? 150 रुपये। 150 के भाई, 150 डिस्काउंट करके। आपके लिए सिर्फ आपके लिए डिस्काउंट किया है, 150 रुपये लेना है आपने। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं मैं आपका अपना ब्लॉगर मोहम्मद रहमान। तो आज हम रखे की दुकान पे आए थे और ब्रेक शू चेंज करवाने के लिए। तो ब्रेक शू तो उसने चेंज कर दिया। वो कह रहा है कि मैं कौम को अपना एक मैसेज देना चाहता हूँ। तो मेरे भाई का आप मैसेज सुने, वो क्या कह रहा है, क्या मैसेज आप लोगों को देना चाहता है। तो अल्लाह रखे भाई, तो आपसे हम जो मैसेज आप देना चाहते हैं वो बताएं इन लोगों को। ये देखिए, जैसे कि ये ब्रेक शू आप देख रहे हैं, ये हम खुद तैयार करते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ हम 150 में आपको फिटिंग करके देंगे ब्रेक शू। इतने सस्ते आपको पूरे लाहौर में कोई भी नहीं दे सकता ब्रेक शू। जितने सस्ते हम आपको ब्रेक शू तैयार करके दे रहे हैं। ये हमारे पास मुख्तलिफ ब्रेक शू है, मुख्तलिफ लेदर है ऊपर लगा हुआ है। ये आप जैसे कि देख रहे हैं, 3-4 किस्म के लेदर है हमारे पास। भाई का कहना है कि मुख्तलिफ किस्म के लेदर शू ये मतलब कि तैयार करते हैं। हर किस्म का लेदर शू इनके पास है। कम रेट पे वो भी फिटिंग करके देंगे आप लोगों को। 150 रुपये में शूज़ वैसे मिलेगा, और अगर आपने फिटिंग करवानी हो तो 200 रुपये लगेगी। मतलब कि दिन में आप कितने सेल कर लेते हो? दिन में आइडिया आप ना बताएं। मतलब कि आइडिया तकरीबन के 50-60 ब्रेक जो है वो हम सेल कर लें कैंडली के। अच्छा, तो आप मतलब कि आपकी दिहाड़ी कितनी है? मेरी दिहाड़ी है 800 रुपया। ठीक है, तो आप मतलब कि मंथली कितना कमा लेते हैं? 30,000 आपका बन जाता है मंथली स्कूल से? हाँ, स्कूल से बन जाता है। तो भाई मतलब के काम करता है। अगर किसी ने सीखना भी हो तो इसका मैं कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दे दूँगा, आप लोगों ने इनसे रब्ता कर लेना है। ये आपको फुल कारीगर बनवाएंगे इंशाल्लाह। तो फिर हम आपको तो ये मतलब कि फुल कारीगर है और काम भी सिखाते हैं। तो ये आप लोगों को बताते हैं कि ये ना क्यून मिल कॉलेज के पास इनकी दुकान है। आप लोग जब भी चाहें विजिट करें इधर का इंशाल्लाह। तो आपसे हमारे व्यूवर को मतलब कि आप डिस्काउंट देंगे? हाँ, डिस्काउंट आपके व्यूवर जो आएंगे हम आपको 50 रुपये डिस्काउंट कर देंगे। 50 रुपये डिस्काउंट, मतलब अगर 200 का होगा तो 150 को मिलेगा आप लोगों को। तो आप लोगों ने ज़रूर विजिट करना है। और ये माशाल्लाह दुकान खुद चलाते हैं। वैसे भी आप कुछ इनको बताएं और अपने बारे में। अच्छा, तो आप लोग जो मतलब कि मोबाइल यूज़ करते हैं वो मतलब कौन सा है, अच्छे वाला है आपके पास? हाँ, मोबाइल तो हमारे पास सारे हैं, लेकिन जो सबसे अच्छा है, सबसे अच्छा चलता है वो हमारे पास है PSO का ऑयल। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये PSO का ऑयल है। ये सबसे अच्छा ऑयल है। ये आप सबसे सस्ता भी है और सबसे अच्छा भी ऑयल है ये। तो बाकी सब इससे महंगे ऑयल है। ठीक हो गया। तो और मतलब अच्छा भी बहुत है। अच्छा हो गया। और आपके पास कोई ऐसी चीज़ है जो इसके बाद हम फिल्टर ये इस्तेमाल करते हैं SP का हम फिल्टर इस्तेमाल करते हैं। ये भी ये खुद तैयार करते हैं? इनकी मतलब दुकान पे जो भी माल आता है वो खुद तैयार करते हैं। सिर्फ एक मोबाइल है जो बाहर से आता है, वरना जो भी इनका माल है मतलब तो ये खुद तैयार करते हैं। मतलब कि जो भी काम है खुद तैयार करके बनाते हैं और खुद सेल करते हैं। तो माशाल्लाह बहुत इनकी इनकम होती है। इस दुकान का भी जो रेंट है वो इनकी पहुंच से बाहर है। मतलब कि 50,000 इनका रेंट है। वो भी दुकानदार के मालिक को शर्म करनी चाहिए। वो अभी इस टाइम मौजूद नहीं है, वो खोखे से देख रहा होगा हमें। तो ये क्या दिखाने लगे थे, दिखाएं भाई। उसके बाद ये किरारी सेट है, ये सबसे सस्ता है। ये 1600 का फिटिंग करके आपको 1600 का फिटिंग करके मिलेगा आप लोगों को। ये सबसे सस्ता है ये, वरना बहुत महंगे महंगे पड़े हुए हैं। इनको काम बहुत अच्छा करते हैं, ये मैं इनकी गारंटी दे सकता हूँ। और नीचे मैं इनका कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा लिख के आप लोगों को, और दुकान का एड्रेस भी नीचे मैं मेंशन कर दूंगा। आप लोग जब चाहें तो विजिट कर सकते हैं इंशाल्लाह। आप लोगों को डिस्काउंट मिलेगा। ये अब ब्रेक शू लगाने लगा है, तो वो आप लोगों को दिखाएंगे कैसे लगा रहा है। ये देखें, ये नया ब्रेक शू लगाया है। आप ये फिटिंग करने लगा हूँ। चलो बाहर आ जाओ। बाहर धोपा आजा बाहर आ जाओ। ठीक है। ये अब ब्रेक शू की फिटिंग कर रहा है। मतलब कि फिटिंग करने के बारिश की भी हो रही है। ये इनका मतलब कि मेरी कॉलेज के पास इनकी दुकान है। पास में कॉलेज है छोटा सा। तो वो माशाल्लाह हम इनकी ऐड चलाएँगे। सबसे बेस्ट इनकी ये है कि अल्लाह रखा जो है वो अपनी दोबारा से न्यू ऐप लॉन्च कर रहा है। उसका नाम है पाकिस्तान नंबर 1 मैकेनिकल। तो वो अभी आप लोगों को हम शेयर करेंगे कुछ दिनों के बाद।
तो उतनी देर के लिए तो ये ये हमारा मिस्त्री बैठा हुआ ठग। जैसा कि आप लोगों को बताया था कि हमारा ये पहला कस्टमर आ चुका है, ये उसने ब्रेक शूट डलवाए हैं। तो कितने के ब्रेक शूट डलवाए हैं? 150 रुपये। 150 के भाई, 150 डिस्काउंट करके आपके लिए सिर्फ आपके लिए डिस्काउंट किया है, 150 रुपये लेना है आपको। आप लोगों को दिखा देंगे ये कितने 500 का नोट है। यार खुला मोबला नहीं सर, खुला मोबला नहीं, डब्बा होता है हमारे पास है। हमें दें इजाज़त, आप फिर हम मिलेंगे आप लोगों से एक न्यू व्लॉग के साथ, वो भी बहुत ही फंटेस्टिक व्लॉग होगा। तो आप लोगों को दिखाएंगे इंशाल्लाह। उतनी देर के लिए हमें दें इजाज़त। आपका अपना व्लॉगर मोहम्मद रहमान। अल्लाह हाफिज़।